ये जो है टंकी कनेक्टर है, ये जो 1.5 इंच का पाइप है और हम इसे लगाने वाले हैं इस टंकी के अंदर। जो आउटलेट होते हुए जाएगा इस ब्लैक पाइप में जाएगा, इस ब्लैक पाइप में जाएगा जो कि ये बगीचे में पानी में जाएगा आउटलेट। और हम यहाँ पे कनेक्ट लगाने वाले हैं। हम हैमर के द्वारा छेद करेंगे इसके अंदर और छेद होने के बाद हमने ये पाइप कनेक्ट कर दिया है और ये ब्लैक पाइप भी कनेक्ट कर दिया है।